जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। तो अभी हम हैं नीलकंठ रोड पे। तो अभी नीलकंठ चलते हैं, दर्शन करते हैं महादेव जी के। तो फ़िलहाल शाम हो चुकी है और लेट हो गए हैं हम, तो अपना धीरे धीरे इंजॉय करते करते अपना आ रहे हैं। तो अभी हमने यहाँ पे भाई जी के यहाँ बैठ के चाय पी। नीलकंठ रोड पे ही है। नीलकंठ यहाँ से मिनिमम 5 किलोमीटर होगा। और आपको इस रूट पे कोई भी कैंपिंग, किसी को कैंपिंग करनी हो फॉरेस्ट में, जो भी पसंद करता है तो वो यहाँ कर सकता है। यहाँ को आपको लग्जरी कैंप मिल जाएंगे, एसी, विदाउट एसी, सस्ते भी और महंगे भी, दोनों तरह के मिल जाएंगे। और सुविधा भी ऑलमोस्ट सारी सुविधा आपको यहाँ मिल जाएगी। आप देख सकते हैं व्यू यहाँ का। तो इस साइड भी हाँ ऑलरेडी फुल कैंप है आगे की साइड में। अभी हमको इस साइड जाना है। तो हर हर महादेव, जय जय श्री महाकाल।